हे गाइस, क्या आप बदलते मौसम में सर्दी जुकाम बुखार जैसी समस्याओं से परेशान हो जाते हैं? काढ़ा पीना पसंद नहीं क्योंकि वो कड़वा होता है। तो सबसे अच्छा उपाय है कश्मीरी कहवा, जो बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता है। एक दिन के अंदर आपको आराम मिलेगा इसे लेने से। गर्म पानी में डालेंगे 8 या 9 हरी इलायची, 1 इंच दालचीनी। इसका टेस्ट बहुत ही यमी है। 8 या 9 क्रश्ड बादाम, 1 चुटकी केसर। मिक्स कर लें। 4 या 5 मिनट तक इसे बॉईल करेंगे मीडियम फ्लेम पर। कवर कर दें। 4 या 5 मिनट के बाद लीड हटाएं। अब इसमें ऐड करेंगे ग्रीन टी। यहाँ पर मैंने ग्रीन टी का बैग यूज़ किया है। डिप करें। तो यहाँ पर मैं 5 या 6 लोगों के लिए कश्मीरी कहवा बना रही हूँ। 1 टेबल स्पून हनी डालेंगे। हनी की जगह आप चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। गैस को करेंगे ऑफ। स्टेन कर लें। कश्मीरी कहवा गर्मा गर्म सर्व करें। फ्रेंड्स, कश्मीरी कहवा सर्दी जुकाम ही नहीं, हड्डियों को मजबूत बनाता है, दिमाग को तेज करता है। फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।